ग्रांड आइटन का इंजन 1.2 डीजल। तो अब हम इसमें ओवरऑल बताएंगे कैसे होता है। इसमें कंपनी ने जो पिस्टन दिया है वो ये है U2 1.2, इसका साइज़ है। पर इसमें जो रिंग का साइज़ है वो थोड़ा पतला है, इस वजह से ये कंप्रेसर ज़्यादा आ जाता, जल्दी बैक आ जाता है इसमें और स्मोक देने लग जाती है, ठीक है ना। तो अभी मैंने कुछ चेंजिंग करी है इसमें। मैंने ये पिस्टन डालना है U16 T5A। तो उसमें रिंग थोड़ी मोटी है, तो उससे कंप्रेसर बैक कंप्रेसर नहीं आएगा और काफ़ी लाइफ बढ़ जाएगी इंजन की। तो ये इसका साइज़ है, आप देख सकते हैं, जिसके बिगिनस हैं। तो अब हम करेंगे ओवरऑल। तो इसमें ये पिस्टन सक्सेस है रिंग की वजह से। तो फ्रेंड्स, अब हम आपको दिखाना चाहेंगे ये टूल किट है इसकी पिस्टन डालने की। तो आप देख सकते हैं ये इसका साइज है पिस्टन का, और ये इसका प्लायर है। तो कुछ इस तरह से है ये। इसमें सारे बिट हैं, ये आप देख सकते हैं। इसके सारे जो पीसेस हैं, जो इनका साइज है, जो ऑल इन बने, जो सारी गाड़ियों में काम करेगा लगभग। इससे सबसे फ़ायदा तो ये है कि इससे रिंग घूमेगी नहीं, ना ही टूटेगी। तो हम इसी से बैठाएंगे अब रिंग को। तो रिंग को रखने का तरीका ये है कि ये 4 इंच के पॉड में रखी जाती है। इन्होंने ये लो माल कौन गया है। ये हैमर हम प्लास्टिक का यूज़ करेंगे इसमें, लोहे का नहीं। अभी भूल होना है कौन सी तो मैंने इसे लॉक कर दिया है। अब मुझे कुछ नहीं करना, बट इसका जो देखिए, आप देख सकते हैं कितने प्यार से गया, बस अलग करना पड़ता है। इस तरह से ये लॉक हो जाती है। ना तो हमारी रिंग घूम सकती है, आप देख सकते हो, बस ये पिस्टन ही घूमेगा। हमें कुछ नहीं करना है, केवल हैमर की मदद से इसके अंदर डालना है। इतनी ईजिली तरीके से ये इसमें बैठ जाती हैं पिस्टन। वेरी गुड। तो ये वेरी इस तरह से इसमें लगाया जाएगा। ये ओडी, BMW, जैक्वार, यहाँ तक ये ट्रक के पिस्टन्स भी इसमें लगा सकते हैं हम।
तो हम बैक करके अब इसके पीसेस लगाएंगे सारे। तो इसके पीसेस हैं जो ऊपर से लगाए हैं हमने बाद में। तो उसका ये इसमें थर्स्ट प्ले ये चेक करना होता है कितना है। तो ये आप देख सकते हैं इतना ही होना चाहिए, 2 mm इधर और 2 mm इधर साइड में प्ले होनी चाहिए। प्ले जैसे बोलते हैं हम जैसे साइड कर रखेंगे। अब इसका जो टॉर्क है वो 30 का है। इन बोल्ट्सों का जो टॉर्क है वो 30 का है और इसमें स्टार वाले गुटके लगते हैं। अभी मैं आपको गुटके का साइज़ बता सकता हूँ। इसका जो साइज़ है वो E10 है और जो स्टार इस तरह का जो गुटका है आप देख सकते हैं। तो इसका टॉर्क है वो 30 का है। तो हम टाइट करेंगे। फ्रेंड्स अब ये देख सकते हैं आप, इसमें जो प्लेट है बराबर ही होनी चाहिए तीनों पीसों में। तो लगभग बराबर ही है। और जो बोल्ट्स हैं ये 14 नंबर के हैं और जो साइड में जो बोल्ट्स हैं ये 12 नंबर के हैं। तो इनका जो टॉर्क है वो 30 न्यूटन मीटर है और जो बीच वाले हैं इनके 60 न्यूटन मीटर है। और ये पूरा हिस्सा है, इससे जो आधा पीस जो इसका होता है जो ब्लॉक से अलग होता है, ये लेडर फ्रेम बोलते हैं इसे। और ये क्रैंक शाफ्ट होती है जिसमें ये क्रैंक रॉड लगती हैं और उसके जो फ्राई व्हील है। तो फ्रेंड्स ये कंप्लीट हो चुका है। आप मैंने आपको बताया कि इसमें रिंग कैसे डालते हैं और दूसरा इसमें हमने चेंजिंग करी है तो उससे इंजन की लाइफ काफ़ी बढ़ जाएगी। जो कंपनी दे रही थी वो अलग, उस डिज़ाइन अलग था और उसमें एक कंप्रेसर बढ़ाने के लिए रिंग जो थी उसका वो रिंग का साइज़ थोड़ा पतला था, इसलिए से कंप्रेसर रिंग जल्दी ज़्यादा कट रही थी। तो अब इसकी रिंग नहीं कटेंगी और उतना ही पिकअप रहेगा, उतना ही टॉर्क रहेगा इस इंजन में जो हमने चेंज करा है। तो फ्रेंड्स अब हम इसका हेड लगाएंगे, वो आपको दिखा दूँगा उसका टॉर्क कितना होता है। ये हमारे बड़े मिस्त्री साहब। तो फ्रेंड्स ये है सिलेंडर हेड गैस्केट, तो जेन्युइन होंडा की है। तो देखिए करते हैं इसे ऑयल की मदद से लगाएंगे हम स्लैग वगैरह। ऑयल की मदद से इसलिए लगाया जाता है क्योंकि ऑयल से एक लेयर बन जाती है इसमें चून बर्न होने के बाद। इसमें एक पैकिंग की तरह काम करता है ऑयल भी। ये इसका सिलेंडर हेड लगाएंगे, ये पीछे से दिखाना। तो ये जो
ये इसके बोल्ट हैं। ओ नहीं, ऑयल नहीं, ये आप देख सकते हैं ये बोल्ट ड्राई है, तो ये बोल्ट ड्राई ही लगाए जाते हैं, इसमें ऑयल नहीं लगाया जाता, क्योंकि इसके जो जिस धातु से ये बने हैं उसमें ऑयल लगाने के बाद ये गैस बनाते हैं, इसलिए ऑयल नहीं लगा सकते, ये बिल्कुल ड्राई होने चाहिए। तो ये इसका जो बोल्ट हैं 15 नंबर के, तो ये इनका टॉर्क 130 न्यूटन मीटर होता है। तो हम इसे टाइट करेंगे। अब लीवर पकड़ लीजिए।